इतना ज़्यादा अजीब सा आवाज़ आ रहा है आपके बाइक में, तो कैसे जानेंगे कि ये किस चीज़ का है, कितना खर्चा आ सकता है ना। इसी से रिलेटेड है। और क्या चीज़ ख़राब है, कैसे चेक करेंगे, ये सब इस वीडियो में हम बताएंगे। ये 10 नंबर का पाना है ना। इसको खोलने के लिए टाइमिंग चेन टेस्टनर है। टाइमिंग चेन टेस्टनर और टाइमिंग चेन ये दोनों में से एक ख़राब है, ठीक है। इसको हम कैसे चेक करेंगे और इतना ज़्यादा आवाज़ कैसे, आप खुद देख सकते हैं वीडियो में, लास्ट तक देखें, आपको समझ आ जाएगा पूरा। इसको पहले तो बाहर करेंगे, इसको पूरा बहुत से चीज़ों को बाहर करना पड़ेगा, है ना। आप भी कर सकते हैं अपने बाइक का, और चेक करने के लिए तो ये बाहर से ही हो जाएगा, टाइमिंग चेन टेस्टनर के पास से। इसी से आप कर सकते हैं पूरा डिटेल। और इसको पहले तो बाहर करते हैं, ठीक है, फिर वीडियो में देखते हैं। देख सकते हैं इसको 10 नंबर बोल्ट को बाहर कर रहे हैं, ये बाहर है ना। ये देखिए, इसको दबाने पर नहीं अंदर जा रहा है, मतलब ये ठीक है। और इसको आमने सामने से दबाकर एक बार देख लें, अंदर जाएगा। बार बार करने से तो ये ख़राब है, और जब तक पेचकस से ना करोगे तब तक अंदर जाएगा, तो ये ख़राब नहीं है ना, पेचकस से। और देख सकते हैं इतना रहेगा तो ये ठीक है, और अंदर चला जाएगा तो ये टाइमिंग चेन ही ख़राब है। ये देखिए, इसमें टाइमिंग चेन का पता चल गया कि ये टाइमिंग चेन का ही है, देख सकते हैं। तो इसको खोलेंगे, फिर टाइमिंग चेन को बताएंगे कि इतना ज़्यादा ख़राब है, देखेंगे। इसको पूरा कंप्लीट इसको खोलना ही पड़ेगा, कितना भी। ये देखो कितना ज़्यादा ढीला हो चुका है आपका बाइक, देखिए, है ना। इसी तरह आप चेक कर सकते हैं बाहर से भी, हाथ से अंदर डालो उंगली और हिसाब से, नहीं तो आपका बाइक में आपको हाथ से दिक्कत होगा। इसको टाइट करेंगे, है ना, स्क्रू टाइट करते हैं वैसे, तो ये अंदर चला जाएगा। और इसको पूरा टाइट करने के बाद ये रुक जाएगा, है ना। और जैसे ही इसको थोड़ा सा भी करोगे तो सामने की तरफ चला जाएगा। और इसको इसी तरह लगाएंगे, ठीक है। और पूरा फिट होने के बाद इसको अच्छे से टाइट करने के बाद ना, इसमें पेचकस से इसको ढीला कर देना है ना। एक बार टच करने पर भी वो हो जाएगा कंप्लीट। और इसका स्क्रू प्लेट है ना, बोल्ट 10 नंबर, ये देख सकते हैं इसको। ये सिर्फ टाइमिंग चेन का प्लेट को लगाने का नहीं है, ठीक है। इसमें छोटा सा वो दिया रहता है, उसी के लिए भी रहता है ना। और देख सकते हैं इसका आवाज़ सुनेंगे आप।